الحمد لله ذي المجد واللولا والهبة والثناء والكبرياء واللولا خالق الأرض والسماء فالق الحب والنوى مائي الذنوب والخطا در الله المكنون سر الله المغزون عالم ما كان وما يكون نور الأفئدة والعيون نامدو ونستعينه ونستغفر به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور من شرورنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسيد ساداتنا وسيد رقاتنا وسيد جماعتنا نورنا ونور ديننا ونور دنيانا ونور آخرنا ونور صدورنا ونور قبورنا وجميلنا وأجملنا وشفيقنا وأشفقنا وكريمنا وأكرمنا ورفيقنا وأرفقنا وغوثنا ومغيثنا وغيثنا وغياثنا عوننا ومعيننا وعنيننا وآياننا ماوانا وملجانا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وما توفيقي الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا تمام لوگ درود السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله درود پاک سے زور نہ پڑھ سکتے ایک باری قال الله تعالى في الكلام المجيد فرقان الحميد ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الامين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم حمد ہے اس خدا پر کہ جس نے محمد مصطفیٰ کو پیدا فرمایا ماشاءاللہ اور درود ہے مصطفیٰ پر کہ جس نے رب پاک کو ظاہر فرمایا حمد ہے خدا پر کہ جس نے ہمیں انسان بنایا درود ہے مصطفیٰ پر کہ جس نے ہمیں مسلمان بنایا حمد ہے خدا پر کہ جس نے ہمیں بولنا سکھایا درود ہے مصطفیٰ پر کہ جس نے ہمیں کلمہ پڑھایا حمد ہے خدا پر کہ جس نے ہمیں ایمان دیا درود ہے مصطفیٰ پر کہ جس نے ہمیں قرآن دیا حمد ہے خدا پر کہ جس نے جہنم کو بھڑکایا اور درود ہے مصطفیٰ پر کہ جس نے بھڑکے کو بجھایا حمد ہے اس خالق پر کہ جس پر سب کی ابتدا ہے اور درود ہے اس خاتم پر کہ جس پر سب کی انتہا ہے اور درود ہے مصطفیٰ پر کہ جس نے کہا لا الہ الا اللہ اور حمد ہے خدا پر جس نے کہا محمد الرسول صدر محفل حاجی حافظ سید علی حسن شاہ صاحب
ਜ਼ੇਬੇ ਆਸਤਾਨਾ ਚੱਕ ਮਹਿਣਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਰਦਾਦਾ ਹਾਜੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਸੈਦ ਅਸਗਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕਾਮਿਲਾਬਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਸਰਦਾਦਾ ਜ਼ਿਆਉਲਾ ਕਮੀਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ੇਬੇ ਆਸਤਾਨਾ ਮੁਜ਼ਮਾਬਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਖਤੀਬ ਫਖਰੇ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਵਲ ਜਮਾਤ ਜਨਾਬ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਅਹਿਮਦ ਸੁਲਤਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਉਲਮਾਏ ਕਰਾਮ ਮਸ਼ਾਇਖ ਉਜ਼ਾਮ ਉਫਾਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਸਾਮੀਨ ਉਜ਼ਾਮ ਸਭ ਲੋਕਾਂ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਰੂਹਾਨੀ ਮਹਿਫਿਲ ਸਿੱਧੇ ਰਸੂਲ ਜਿਗਰ ਗੋਸ਼ਾਏ ਬਤੂਲ ਅਲੀ ਦੇ ਦਿਲ ਚੈਨ ਨਬੀ ਦੇ ਨੂਰ ਅਲੈਨ ਅੰਮਾ ਫਾਤਮਾ ਦੇ ਹਸਨੋ ਹੁਸੈਨ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਔਰ ਦੀਗਰ ਨਫੂਸੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਨੋਸ਼ ਕੀਤਾ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਮੁਨਕਿਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦੇਵੇ ਔਰ ਫਿਰ ਉਸ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਅਦਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਦੀਬ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਖਤੀਬ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਆਲਮ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਾਰੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਸੁਲਤਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਇੰਝ ਹੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਚਰਾਗ ਦੀ ਹੋਣ ਦੇ ਮੁਤਰਾਦਫ ਹੈ। ਚੰਦ ਟੁੱਟੀਆਂ ਫੁੱਟੀਆਂ ਗੁਜ਼ਾਰਸ਼ਾਤ ਕਰਾਂਗਾ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰ ਸ਼ੇਰ ਉਹ ਸ਼ਾਇਰੀ ਵਾਲੀ ਸੁਰਾਂ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਚੰਦ ਇਲਮ ਦੀਆਂ ਅਗਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਣੇ ਦੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੀਆਂ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਔਰ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇਗਾ। ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਇਹਸਾਨ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਫਿਰ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਮਹਬੂਬ ਤਾਲਬ ਓ ਮਤਲੂਬ ਆਕਾਏ ਨਾਮਦਾਰ ਮਦਨੀ ਤਾਜਦਾਰ ਦਾਨਾਏ ਸ਼ਬੁਲ ਖਤਮੁਰ ਰਸੁਲ ਮੌਲਾਏ ਕੁਲ ਮਹਬੂਬ ਕਿਬਰੀਆ ਅਹਿਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਉਮਤ ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਕਰਵਾਇਆ। ਔਰ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਉਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਮਤ ਏ ਮੁਹੰਮਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਇਨਾਮਾਤ ਅਤਾ ਕੀਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਇਨਾਮਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਇਨਾਮ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਔਰ ਆਲਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਕਾਮ ਹੈ। ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਕਰੀਮਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਲਾ ਤਕੂਲੂ ਲਿਮਨ ਯੁਕਤਲੋ ਫੀ ਸਬੀਲਿਲਲਾਹ ਅਮਵਾਤ ਬਲ ਅਹਯਾਉਂ ਵਲਾ ਕਿਲਾ ਤਸ਼ਹੂਰੂਨ। ਇਹਦਾ ਸਲੀਸ ਤਰਜਮਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪਏ ਐ ਮੋਮਨੋ ਐ ਲੋਗੋ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਰਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨਾਂ ਨਿਛਾਵਰ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਰਦਾ ਮਤ ਕਹੋ, ਬਲਕਿ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸਦਾ ਸ਼ਊਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਵੇਖੋ ਤੇ ਬੜਾ ਲੁਤਫ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤਰਤੀਬ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਸਭ ਤੇ ਪੜ੍ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ। ਕਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ? ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਨੂੰ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਸ਼ਹੀਦ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵਲਾ ਤਕੂਨੂ ਲਿਮਨ ਯੁਕਤਲੋ ਫੀ ਸਬੀਲਿਲਲਾਹ ਅਮਵਾਤ। ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਵਲਾ ਤਕੂਨੂ ਲਿਮਨ ਯੁਕਤਲੋ ਫੀ ਸਬੀਲਿਲਲਾਹ ਅਮਵਾਤ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਰਾਤ ਮਾਰੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਰਦਾ ਮਤ ਕਹੋ। ਕਿਉਂ? ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਮੋਹਰ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਬੱਲਾ ਕਿਆਮ ਬੜਾ ਕਿਲਾ ਤਸ਼ਰੂਨ ਔਰ ਵਿਸਕਾਰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਆਖਰ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਰਦਾ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਬੜਾ ਕਿਲਾ ਤਸ਼ਰੂਨ। ਉਹ ਬੇਸ਼ਊਰ ਲੋਕ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸ਼ਊਰ ਦੀ ਰੱਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਐਸੇ ਕਰੀਮਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖਾਤਬ ਕੌਣ ਨੂੰ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖਾਤਬ ਉਹ ਲੋਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਾਦਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਮੁਨਕਰ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਮੁਨਕਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੰਬੀਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਹਾਦਾ ਨੂੰ ਮੁਰਦਾ ਮਤ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸ਼ਊਰ ਨਹੀਂ। ਹਾਫਿਜ਼ ਮਖਦੂਮ ਸਿਕੰਦਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਜਨਾਬ ਆਣਾ ਖੁਸ਼ਾਮਦੇਦ ਜਨਾਬ ਦਾ ਮਖਦੂਮ ਆਦਰਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆ ਗਏ।
जी गुफ्तगू हो रही आई कि इस आयत करीमा दे विच अल्लाह पाक ने उन्होंने मुखातब किया कि जेड़े शहादा की जिंदगी के मुनकर नो कि शहीद वादन गुजर चुके मर चुके नाउज बिल्ला अल्लाह फरमाते हैं कि शहीद जेड़ी मेरी राह से जाना दे देते हैं उन्होंने मुर्दा ना कहो वो जिंदा है लेकिन थाने का शऊर नहीं है। और फिर नाल ही अगली आयत करीमा दे मजीद बड़ी खूबसूरत गल अल्लाह ने फरमा दी की आख्या कि वला तक्सबन लजीना कुतलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउ। अगा आख्या कि पहली तवज्जो करना कि पहली बात दे विच पहली आयत विच आख्या कि जे जवाना हरा दे दें और इन लाखों गदा कर दे दें कि शहीद मुर्दा हो चुके हैं उन्होंने इस गल को मना किया। तो दूसरी आयत करीमा में अल्लाह पाक ने आख्या कि वला तक्सबन लजीना कुतलु फी सबीलिल्लाह अमवात कि ऐसे लोग जेड़े उन्होंने मुर्दा कहते हैं मुर्दा कहना तो कुजा दूर की बात है वला तक्सबन लजीना उन्होंने बारे में गुमान भी ना करो जीन में गल भी ना ले आओ कि वह मुर्दन बल्कि वह जिंदा और थानू उन्होंने जिंदगी का शऊर नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह भाइयों मैं थोड़ा अगे दसिया कि अलामा साहब मैं तो मेजबान है महफल होने की यही चंद गुजारशात करनी कोई तबीयत भी खराब है कोई लंबी चौड़ी गुफ्तगू नहीं चंद गुजारशात नो इंशाल्लाह फिर हजर साहब तशरीफ लान के तकरीर करेंगे। जी भाइयों अगर आज की जी मैं अर्ज करना चाहना कि साडा और शिया जड़े हजरात नो उन्हां दा फर्क यह कि सुन्नी आलम जड़े ये तकरीर का अपना अंदाज है शिया का जाकरण एक अपना अंदाज है लेकिन अज अफसोस का मकाम यह है कि शिया की तरफा साढ़े सुन्नी भी जड़े वह भी जाकरा की तरफ ही अच्कल महफलां जो बयान कर रही हैं। आलम वो है कि जी तकरीर तो बाद थानू पता लगे कि कितना तुम लैके उठते पे हो शेरो शायरी और मनकबत इस तो हट के इंशाल्लाह हजरत साहब आए थानू अज बड़ा लुत्फ आएगा तकरीर का बड़ी फकीराना और आपकी बड़ी खूबसूरत तकरीर है। जी बात हो रही है कि मैं थानू चंद गुजारशात करनी बड़े अच्छे से सुनते पे हो शहीद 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 अल्लाह जरा जरा फौत मर जाए जान दे दे असी उन्होंने दें शहीद लेकिन अज तक सामने पता कोई नहीं कि शहीद शहादत और शहीद का मफहूम क्या है कुरान की रूह नाल दा मानी क्या है यह सानू इस गल का कोई नहीं पता जबकि शहीद का मैंने यह नहीं कि जरा मर गया वो शहीद है नहीं थोड़े सामने दो चार नुकात बयान करने इंशाल्लाह फिर मैं अपनी तकरीर खत्म करांगा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुख्तलिफ लफ्ज़ जगह दे विच शहीद शाहिद मशहूद मुशाहिदा ये अल्फाज इस्तेमाल किए और ये तमाम अल्फाज जड़े नो ये शहूद मस्तर के विचों निकले अरबी लुगत दे विच कितों निकले शहूद मस्तर के विचों निकले नो उन तो अल्लाह ने ये कलमात ये अल्फाज लातादार जगह से बयान किए नो लेकिन मैं सिर्फ दो नुकात का मफहूम जड़ा है दो का मानी जड़ा है वो थोड़े दसांगा इंशाल्लाह फिर मैं पहला जरा मैं नुस्ता तुम दसन लगा पहला इसका जरा मतलब दसन लगा वो यह है कि शहीद का महीना मैं पुराने वाफाक पढ़िया तो शहीद का मानी आ गया हाजिर और मौजूद पहला मानी की आ गया हाजिर और मौजूद तो अगर मैं जिसे और पुराने पाक में पढ़िया तो फिर अगर मैं दमा नहीं आ गया नाजर और मुशाहिदा करने वाला यानी इन्हें दो मफहूमों के उत्ते गुफ्तगू करनी है कि पहला मतलब हमें दसाया है हाजिर और मौजूद और दूसरा की दसाया है नाजर और मुशाहिदा करने वाला और कुरान की रूना थोड़ा इंशाअल्लाह ताला अर्ज कर लगा पर मैं पुराने पाक में पढ़िया तो यह लफज मेरी अखी अगे आ गया अल्लाह पाक ने आख्या अम कुंतुम शुहदा इस हादर याकूब अल मौत अल्लाह पाक ने किया क्या अम कुंतुम शुहदा इस हादर याकूब अल मौत क्या तुसी यहूदिया मुखातब करके अल्लाह फरमान दें क्या तुसी उस वे मौजूद हाओ उसे पाए रेंदे हाओ उसे हाजिर हाओ जिस वे हजरत याकूब अल इस्लाम से वसाल तारी होया यानी ये तो की पता लगा शहीद का मैंने की आया मौजूद अगा अगली मैं आते करीमा पढ़ी अल्लाह पाक ने मुनाफिकीन को मुखातब किया तो की आख्या अन अमल्लाह अलैहिम की आख्या अन अमल्लाह अलैहिम इज़ लम अकुम माहुम शहीदा माहुम शहीदा आपने मुनाफिकीन को आख्या कि तुसी लोग जड़े आधे पे हो कि शुक्र है असी जंग में हाजिर ना थे साड़ी जाना बच गई तो असी उत्थे गए हैं अल्लाह पाक मुनाफिकीन को हाजिर करके आख्या कि तुसी ये शुक्र किया कि जंग में असी हाजिर ना थे लगे इतने भी हाजिर दमा नहीं आ गया। त्रीजी तुम निमाज जनाज़ा पढ़ते हो तो तुम आज हो निमाज जनाज़े पढ़ते हो अल्लाहुम्मा मग़फिर ले हय्यना या अल्लाह बख्श दे जूनियान व मय्यतना ते मोयान
ते वशाहे दे ना ते जड़े आए विच कोर खड़े हैं मौजूद हैं व गायब है ना ते जड़े गायब हैं लेकिन इस तरीके की मानी आ गया हाजिर और मौजूद ले अगला मानी जड़ा तुम तो चाहे कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में क्या किया कि दा क्या यानी पाना मुशाहदा करना निजारा करना कुरान पाक ने रमजान शरीफ के बारे क्या किया ते की आख्या कि फमन शाहदा मिनकुम शहरा फलयसुम हो कि थोड़े विचो जेड़े लोग रमजान शरीफ का महीना पा लैन उन्होंने वेख लैन तो वह रोजे रखन लहजा इसका मन की आ गया पाना और मुशाहदा करना लहजा हूँ गल यह करने आ गई कि शहीद जड़ा है वह की जड़ा है वह कितने मौजूद होता है तो कि चीज़ वह वेखता है तो किसी वह हाजिरी देता इस बारे जरूर करनी है कि उन्होंने शहीद अभी क्यों मारते हैं कि अल्लाह ने आख्या है कि शहीद हो कि जरा हाजिर भी होता है कि जरा वेखा भी है हूँ मैं हाजिर भी हूँ गल करा कि हजरत जाबर के वालद हजरत अब्दुल्ला शहीद हो गए तो बीबिया आके रोन लग पी नौ कना हो गई हदीस पाक बुखारी शरीफ की हदीस दसता पाया तो अल्लाह नूर पाक ने उन्होंने मना किया और आख्या इन्हों कह दो कि रोमन पिटन नहीं क्योंकि जेड़े अब्दुल्ला फौत हुए इन्हों की मैयत के उत्ते इन्हों की लाश के उत्ते हजारा फरिश्ते आ चुके हैं और वो अपने साए उन्होंने उत्ते कर चुके हैं लिहाजा इन्हों रोने तो मना कर दियो लिहाजा इसको साबित की होया कि जिस वे शहीद अपनी जान जान अल्लाह से दे देता है उनकी जान जिसे सबसे असली जब परवाज कर जाती है तो हजारा फरिश्ते उसकी रूह के इस्तकबाल वास्ते मौजूद होते हैं इस वास्ते शहीद का पैरा जरा मैंने दसाया कि मैं ना मौजूद कि उसकी जी मैयत है उसकी जी नाश है उससे हजारा फरिश्ते आ जाते हैं और वो नाश जी है मशहूद मलाइका हो जाती है इस वास्ते उसको शहीद आख्या जाता है यानी उन शहीद क्यों आख्या गया क्योंकि उन लाश जी है मशहूद मलाइका है हजारा मलाइका आ चुके नो इस वास्ते उसको शहीद आख्या गया हूँ अगला मन जरा सू दसाया इस हदीस का अगला हिस्सा वह मैं लिखण लगा कि शहीद वेदा की है हजूर पाक सलम का फरमाने की शान है कि आपने फरमाया कि और जरा सुना आपने सहाबा कराम को दसाया कि जेड़ा अब्दुल्ला शहीद हो गया है इसकी रूह अल्लाह पाक दे सामने पेश कर दी गई है यानी दसने का मतलब यह है कि जे आम तुसी और मैं बंदे किसे मरते हाँ साड़ी रूह मलकुल मौत आते और उस रूह लैके अली जीन में छोड़ आते हैं लेकिन शहीद की शहादत का कमाल है जरा हूं मैं दिखने लगा कि वह बेटा की है नबी करीम ने फरमाया कि ऐ जाबर तेरा वालिद अब्दुल्ला जिस वे उसकी रूह इतों कबर कर ली गई तो बराह रास रब की बारगाह पेश कर गई और उस रूह नू जाते तजल्ली का रब की जात का निजारा कराया गया इस वास्ते शहीद दमन हो गया देखने वाला या निजारा करना ये दो मानी आ गए पहला हो गया मौजूद कि मलाइका मौजूद होते हैं इस वास्ते उसको शहीद आख्या जाता है हूँ अपने मतलब की थोड़ी जी गल आ गई है भाइयों हजूर की उम्र तहक आदमी शहादत नोश कर लेता है जिसे जामे शहादत नोश करता है और उसकी मैयत के उत्ते हजारा फरिश्ते आ जाते हैं और उन्होंने फरिश्तों के मशहूद मलाइका होने की हैसियत उसको शहीद का रुतबा दे दिया जाता है और सिर्फ रुतबा ही नहीं दे दिया जाता नसे कुरानी आ जाती है अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इसकी जिंदगी जी है वह अब्दुल आबाद तक होना जारी हो गई है मौत खत्म हो गई है लिहाजा ये हमेशा वास्ते जिंदा हो गया है नबी की उम्मत का एक बंदा और जिंदी एक बारी फरिश्ते आवन और मशहूद मलाइका होवे ते वो शहीद हो जावे ते उस गुंबद खिजरा दे साए सौण वाले बादशाह का की मकाम होती गया और जिंदी बादशाह की बारगाह के विचों 70,000 फरिश्ता सुबह आता है 70,000 फरिश्ता शाम को आता है और आपकी जादे करीम जी है मशहूद मलाइका होती है तेरे ते तेरी शहादत ते एक बारी फरिश्ते आए ते तेरी जिंदगी अब्दुल आबाद तक हो गई तू मुर्दा ना रहा ते जिस शाने करीम के उत्ते 70,000 फरिश्ते सुबह 70,000 फरिश्ते शाम को आवन ते और शाम जी है उसकी शहादत और शहीदी जब तक की मकाम हो सी
जी भाइयो अर्ज करता सो कि शहीद जड़ा है उन्होंने हमेशा दी अल्लाह ताला ने जिंदगी दे दी थी कि एक बार उसने रब दी राह से जामे शहादत नोश किया और शहादत ताज एक बार सर से रख दिता गया तो वह मुर्दा ना रहा हमेशा वास्ते जिंदा हो गया। उसनू एक बार शहादत ताज उसके सिर से सजाया गया है तो उस नबी करीम का की मकाम है वो जिदे अजी बारगाह दो दफा सुबह और शाम फरिश्ते शहादत ताज जरा वह सजा ले लो और छड़ा यही नहीं है कि सत्तर सत्तर कितने हो गए एक लाख से 40,000 फरिश्ता जिदी बारगाह रोजाना दो दफा शहादत ताज सजाया जाए तो उसकी जिंदगी और उसकी हयात का की आलम होती है। आखिरी बात करना चाहना क्योंकि वक्त थोड़ा है, आखिरी बात जौक यह करना चाहना कि हजूर फरमांदे अल्लाह पाक का यह वादा है कि वह बंदा जेड़ा शहादत का सरफराज हो जाता है जिन्हें शहादत नसीब हो जाती है अल्लाह पाक का उस वादा है कि मैं जिड़ी जगह से तू अगे है ऐ रूहे शहीद मेरा तेरे नाले वादा है कि जिड़ी जिसम तू अगे है मैं तेनू उस तो अफजल मकाम अदा करांगा। ते जौक की बात सुनना शहीद की रूह जिसम तो निकल गई इली जीन दे विच दर्जे लगे हुए नो अंबिया दा शहदा दा सिद्दीकीन दा सब दा और उन्होंने दर्जे के मुताबिक इली जीन दे विच जगह दे दी गई ते कल खोलना कि शहीद जड़ा है उसकी रूह जिसम चो निकली अल्लाह ने उन्हें अफजल मकाम दे दिता ते मदीने दे ताजदार भी आ गई जहरी विसाल की बारी आ गई रूह जिसने जिसम चो निकाली गई एक बारी ते निकाल के जिस रब की बारगाह विच गई ते रूह अर्ज किया ऐ बारी ताला ऐ रब्बुल इज्जत तेरा यह वादा है कि तू अगले जिसम नालों बेहतर जगह और अफजल जगह अदा करता है ते मैं मदीने के ताजदार के जिसम चो आई हाँ ते मेरे वास्ते अफजल मकाम केड़ा है ते रब ने आख्या ऐ रूह और तू मेरे महबूब के जिसम चो निकल के आई है और मेरे महबूब महबूब तो अफजल न सिदरा है न नाव है न अर्श है न फर्श है न इलीजीन है मेरे को ऐसा कोई मकाम नहीं है जिसमें मेरे महबूब के जिसम तो अफजल है वापस चली जा रू वापस चली जा रू वापस चली जा मेरे महबूब के जिसम तो अफजल मेरी जात तो इलावा क्योंकि बहादुर खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर वापस चली जा कि मेरी जात तो इलावा मेरे महबूब के मकाम तो अफजल कोई मकाम नहीं है लिहाजा रूह जड़ी है। और इसे भी हदीस दसन लगा कि सहाबा इकराम ने पूछा या रसूल अल्लाह जिस तुम दुनिया तो पर्दा फरमा जाना है तो असं दरूद सलाम और सलातुल राम के नजराने गुलदस्ते जे पेश करने फिर की मकाम उसी तुझे सुनना कोई नहीं हदीस बयान करता पाया उलमा इकराम बैठे आपने फरमाया कि मशरक तो लेके मगरब तक जिसे भी कोई मोमन मेरे से दरूद और सलाम पड़ेगा मैं उसका दरूद सुनागा भी और उसके सलाम का जवाब भी देगा जवाब देवगा कि जिमें मेरी जिंदगी तुम आंदे आओ जिंदगी तो बाद भी मैं थोड़े सलाम का जवाब इन्हीं देवगा हम जवाब की बात करने लगा कि ठीक है भाइयो दरूद शरीफ पढ़ो तो जवाब मिलता है और सन पढ़ो तो जवाब मिलता है हजूर दिते दरूद शरीफ पढ़ो तो जवाब मिलता है और सलाम पढ़ो तो जवाब मिलता है। और दोस्तों जिन्होंने हजूर की ज्यारत करने का जिन्होंने शौक है वो आप के उत्ते रोजाना वुजू करके अस्सलातो अस्सलाम अलैक या रसूल अल्लाह ये तस्बीह पढ़ी करो तो हो सकता है ये तो जवाब देते देते सरकार कभी खुद भी आ जाए दुआ भी मुगी करवा क्या करो कि सुना है आप हराशक के घर तजरी बुलाते हैं आका करीब सुना है आप हराशक के घर तजरी बुलाते हैं
और मेरे घर में भी हो जाए तेरा यार रसूल अल्लाह। जी दोस्तों, गुफ्तगू हो रही आई शहीद की जिंदगी है कि शहीद और शहादत का मतलब की आया कि वो बंदा जेड़ा अपनी जान अपना जिस्म अपना सर अल्लाह की राह से अल्लाह की रजा से कटवा देवे तो उस की आख्या रहा शहीद आख्या जाता है और जेड़ा अल्लाह की रजा इन करके मने उसके बारे च की आता वरिजबान मिनल्ला अकबर। अल्लाह पाक कुरान में आख्या वरिजबान मिनल्ला अकबर कि वह बंदा जे मेरी रजा दीते रजा मन लवे और ये मेरी रजा पर पूरी कर देवे रिजवान मिन अल्लाह अल्लाह की तरफों उन्होंने रिजवान की नेमत मिल जाती है और ये नेमत बहुत बड़ी नेमत है। हम तुम आखो रिजवान क्या है? रिजवान जो है अल्लाह की रजा दीते अखीर देनी जान कटा देनी बंदे की तरफों रजा का कमाल है और दूसरी तरफ अल्लाह की तरफ उस बंदे की रजा उसे इतना ज्यादा खुश हो जाना कि इतना कमाल का खुश हो जाना वो अल्लाह की तरफ रजा उसे खुश होने का कमाल है। बंदे की रजा कमाल से अल्लाह की रजा कमाल से दोनों रजावा जिसे कमाल से आ जान फिर रिजवान मान जाता है और रिजवान के बारे अल्लाह फरमान दिन रिजवान मिन अल्लाह अकबर के उस जिस रिजवान की नेमत मिल गई उनू बहुत बड़ा खजाना मिल गया और जिन्हों रिजवान की नेमत नसीब हो गई अल्लाह का सब तो पसंदीदा आदमी हो गया। और लोगों रिजवान या रजा कमाल रजा शहादत है, कमाल रजा शहादत है और रजा क्या है? मुफक्किरीन ने सालहीन ने रजा दियां तीन हालत दसियां, तीन हालत केड़ी केड़ी? पहली हालत जी है वह सबर की हालत है कि जिस वे सबर अपने कमाल से पहुंच जाए तो दूसरी हालत तवक्कल नहीं होती है, तवक्कल कमाल से पहुंच जाए तो तीसरी हालत रजा की होती है, रजा कमाल से पहुंच जाए तो बंदा शहीद हो जाता। और फिर सबर के बड़े दर्जन तवक्कल के बड़े दर्जन इंशाल्लाह जी एक दूजे दर्जे तक कभी इंशाल्लाह फिर दसांगा बात हो रही रजा दी और शहादत दी कि रजा दे दो दर्जे हैं कुछ समझ भी आती है मेरी बशेर ना फंडा पे बात नशह नजर आया कुछ गया करे जी रजा दे दो दर्जे अगे हैं जी केड़ा केड़ा? पहला दर्जा जरा यह है जरा सूफिया ने लिखा है कि तरकुल इख्तियार कबल अल कज़ा। पहला दर्जा की है कि तरकुल इख्तियार कबल अल कज़ा यानी कज़ा की छुरी चलन लगी है आखिरी वक्त पहुंच गया है तरकुल इख्तियार और उस कज़ा तो माफी लेने का छुटकारा लेने का जान छुड़ाने का मौका है उन तरक करने का इख्तियार है कि वास्ते सौ गल हो सकती हैं अगले की गल मान ली या रब को दुआ मान ली दुआए मुस्तजाब को है या होर कुछ होर नच गया भज गया यानी ये थोड़े को तरके इख्तियार का इख्तियार है कज़ा को हटाने का। लेकिन जिहड़े रजा की छुरी ना कुछ जाते नो उस अपने इख्तियार इस्तेमाल नहीं करते वो की करते उस रजा को सीने नाल ला लेंगे। और फिर अगला दर्जा जड़ा है वो है हिजानुल हुब्बे, हिजानुल हुब्बे फी अश्विल बरा, हिजानुल हुब्बे फी खश्विल बरा। दूसरा दर्जा यह है कि जिस वे बला आ गई है कदा आ गई है चुनत मेले आ गए ना उस वे की करना हिजानुल हुब्बे और उस वे अपने बाह कटने नहीं बर्दाश्त कर नहीं रखना अपने गला कटने का मंजर जरा तकलीफ महसूस नहीं करनी पुत्र मरते उन्होंने एहसास नहीं करना हिजानुल हुब्बे और रब ने तलक बना लेना है और उसके रब तारा के सिलसिला इतना गज लेना है कि सारा नुकसान जरा इसकी परवाह ही नहीं होनी और रजा पूरा कर देना। और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मैं कुर्बान जावा आपने रजा का जरा मकाम दिता है
आपने अल्लाह की रजा से जेड़े इम्तिहान कामयाबी हासिल की है, ना पहले हारी उम्र में ना क्यामत तक किसी ने दे सकनी है। की होया आप ये दुआ मंग सकते हैं। आपने आख्या मदीना निकल लग्या कि मौला तेरी रजा है, अगर तू चाहे तो मक्के और मदीने की बात छठ नसीब कर दे, अगर चाहे तो फुरात दरिया के किनारे डैल प्याख्या में रहा दे, अगर चाहे तो मदीने और मक्के अखाम का नसीब फरमा दे, चाहे तेरे सारे घर बना दे किस्मत के घोड़े दौड़ा दे, चाहे तो मदीने का बादशाह बना दे, चाहे तो सर नेते चढ़ा के रात से शाम की गलियां की सैर करा दे। बोला सब गवारा है, सब गवारा है, बस तू राजी हो जा। मौला सब गवारा है पर तू राजी हो जा। और बंदे आते नो क्या बात है, इमाम हुसैन की दुआई नबी नवासे आन क्या उन्होंने दुआई अल्लाह न सुनिया मुस्तजाबत आवाज ना, नहीं भाया नहीं, इस गल जेल में बिठा है क्या खुदा पाक की कसम है, नबी पाक की इज्जत और असमत की कसम है, अगर आप दुआ मंगते तो आसमान तो बारिश आ जाती, अगर आप दुआ मंगते तो फुरात कदमा चाह जाता, अगर आप एड़ी मारते तो दम दम दे चश्मे वल पाते, अगर आप दुआ करते तो यजीदी लश्कर क्यामत तक नेस्तो नाबूद हो जाते। लेकिन आप इस मकाम वास्ते तैयार किया गया है, हनी नहीं है कि इमाम हुसैन इस रात पूरे आए, आप इस मकाम से तैयार किया गया है, क्योंकि एक तरफ नाना जी खड़े और आते पहनो हुसैन मैं तेन जरा गोशे पे चढ़ाया उसका अभी हिसाब लेना, अम्मा फातिमा खड़ी हुसैन आई रजा पूरी करनी है मेरे दुख की इलाज रखनी, इसी पास शेरे खुदा खड़े हुसैन शहजे हैदरी जी है उसकी इज्जत इलाज रखनी है, और हुसैन किए ये भी इतिहास बहस कर लेंगे। मैं कुर्बान जावा जवानों दोस्तों, अगर हुसैन हस्ते बहस कर लेंगे माफी मांग लेंगे पेड़ी गैप होंगे कि मुड़ वापस आ लेंगे, पर अज हुसैन का जरा मकाम बयान हो रहा है फिर बयान ना होंदा, क्योंकि जिस वेले जवान अली अबर दिता अली अशर दे दिता और मोहम्मद दे दिते कासम अब्बास दे दिते तो जिस वे अपनी वारी आ गई जिस वे गर्दन कटने का मकाम आ गया तो फिर की होया, फिर जिस वे गर्दन से छुरी चल गई और गर्दन से तलवार चल गई तो अल्लाह पाक माला आला तो आवाज आ गई ए हुसैन या अय्यत हल नस्ल मुतमईना इर्जे इला रब के राजी तम मर्जिया, ए हुसैन मैं तेरे राजी हो गया, आ जा कि जन्नत के दरवाजे तेरा इंतजार कर रहे हैं, पूरे फिल्मान तेरे वास्ते पूरा गुलदस्ते लेके खड़े नो, कुछ बिगाने पलट तेरी लाभे के पहनो, आ जा हुसैन आ जा हुसैन आ जा। और मेरे भाइयों हुसैन ने जिस जान जाने आफीन सुपुर्द कर दी थी ही जान हुबे थी कसर बला, जिस वे यजीदियां ने तमाम शहीद कर दिता तो अज्ञान फिर भी हुसैन के चेहरे से मुस्कुराहट है, कि है हिजान और हुब्बे के इस मुसीबत के भी रब ने तलक रखना क्या अपनी तकलीफ महसूस ही ना होने मिल गई, कि जिस वे अल्लाह ताला आपके उत्ते वक्त ले आता कि जिस वे उन जालमा ने आपकी गर्दन से छुरी चढ़ा दी, जिस वे आपकी गर्दन से तलवार चढ़ा दी, आप उस वे देखे पहनो कि एक तरफ नाना जी नबिया दिया कतारा बना के जन्नत के इंतजार कर रहे हो, दूसरी तरफ जन्नत के जवान लेके हसन मुस्तफा इस्तकबाल वास्ते खड़े हैं, इस तरफ अम्मा फातिमा सैयदत उन्निसा जन्नत दिया औरतें लेके तुनू जफे खोले कान खड़ी हैं, वो तो भाइयों ये जान क्या चीज है, एक हुसैन जिन्होंने 70-72 नफूस कुर्बान किए हजारा ऐले बैस के बंदे भी होंगे तो हुसैन उन्होंने तो कटवा देता, तो मैं आखिर तो यही आखूंगा कि जन्नत का सुल्तान हुसैन इब्ने अली है, माशाल्लाह कि जन्नत का सुल्तान हुसैन इब्ने अली और मुंह बोलता कुर्रान
حسین ابن علی ہے مانا کے مومن کی پہچان ہے کلمہ مانا کے مومن کی پہچان ہے کلمہ اور کلمے کی پہچان حسین ابن علی ہے لا الہ الا حسین جناب ان الفاظ سے میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں کیونکہ میں عرض کیتی عالم فاضل نہیں کدھر یہ غلطی ہوئی ہوے تمام علماء نال التماس ہے کہ معافی فرما دیں ممالک اللہ سبحان اللہ